So welcome to the yet another session on computer networks. The topic of today's discussion is satellite transmission. We are discussing the transmission media for 3-4 lectures now. We have already discussed the guided media, its subcategories, unguided media. Yesterday we were discussing radio waves, microwaves, then infrared, laser communication, and in microwave communication that can be of two types, that is terrestrial and satellite. So I told you yesterday we will be having a dedicated lecture for the satellite communication. So in today's lecture we will discuss the satellite communication. So it's very interesting topic, easy to understand, and now this is the future of the communication. Aap jo is time pe dekh rahe ho, ab puri tarah se koi bhi duniya ka network hai jo totally wireless nahi hai. हर वायरलेस के बैकबोन में वायर्ड नेटवर्क होता है, बट अब कुछ पहले से नो फ्रॉम 2000 के बाद से बहुत ट्राइज हो रही हैं कि कुछ ऐसा नेटवर्क इस्टेब्लिश किया जाए जो कम्प्लीटली वायरलेस हो. और जब आप कम्प्लीटली वायरलेस का सोचते हो, यू कैन नॉट इमेजिन दैट विदाउट द सैटेलाइट्स. सो लेट्स स्टार्ट द टुडेज डिस्कशन. फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल डिस्कस व्हाट इज सैटेलाइट. Now, satellite is a body that revolves around the Earth in the same manner in which Earth revolves around the Sun. A satellite can be natural, such as Moon, or it can be artificial, man-made, as we will be discussing today, the satellite transmission. These are the man-made bodies that revolves around the Earth. And these are developed for the purpose of communication. So, आपको सारा solar system पता है. I will not discuss much about that. अब solar system में all the planets are revolving around the Earth, around the Sun. तो सारे जितने planets हैं, they are revolving around the Sun. तो जो अपनी Earth है, Earth planet, that is also revolving around the Sun. तो जैसे अर्थ रिवॉल्व करती है अराउंड द सन, बिल्कुल इसी तरह से आपके सैटेलाइट्स हैं जो वो रिवॉल्व करते हैं अराउंड द अर्थ. नाउ द सैटेलाइट ऑर्बिट्स. सैटेलाइट ऑर्बिट मींस द पाथ दैट इज फॉलोड बाय द सैटेलाइट अराउंड द अर्थ. ऑर्बिट का मीनिंग है कि जो सैटेलाइट है आपका, मैन मेड कम्युनिकेशन डिवाइस है, वो अर्थ के अराउंड किस शेप में रिवॉल्व करता है, उसको हम बोलते हैं सैटेलाइट ऑर्बिट. तो जो सैटेलाइट ऑर्बिट्स हैं, दे कैन बी ऑफ थ्री टाइप्स: इक्वेटोरियल ऑर्बिट, इंक्लाइंड एंड पोलर. यू कैन ऑब्जर्व द डिफरेंस बिटवीन दीज थ्री टाइप्स ऑफ ऑर्बिट्स फ्रॉम दिस डायग्राम. इन इक्वेटोरियल इट इज horizontal to the earth. In inclined, it's neither fully vertical nor horizontal. It's inclined. In it is basically in between equatorial and polar. In polar, the satellite revolves around the sun in a vertical shape, in a vertical sphere. So the path that is followed by the satellite around the earth is called satellite orbit. And satellite orbits can be of three types: equatorial, in which the satellites revolves around the earth in the horizontal sphere, then the inclined, a bit inclined, angled, then the polar in a vertical manner. So these are the three paths that can be used by the satellite to revolve around the earth: equatorial, inclined and polar. So the satellite communication, the period of satellite means the time required for a satellite to make a complete trip around the earth is determined by the Kepler's law. And Kepler basically uses the distance from the core of the earth to the
सैटेलाइट, क्योंकि अब ये तो क्लियर है कि नाउ लेट्स सपोज दिस इज योर अर्थ, तो ये अर्थ से ऊपर होएगा सैटेलाइट लाइक दिस. अब जो केपलर्स लॉ है वो डिटरमिन करता है इसका पीरियड के कितनी टाइम में ये एक जो है ट्रिप पूरी करेगा अराउंड द अर्थ. दिस कैन बी मेजर्ड बाय यूजिंग द केपलर्स लॉ. और केपलर्स लॉ कैसे मेजर करता है, ये मेजर करता है कि सैटेलाइट का जो डिस्टेंस है वो कोर ऑफ द अर्थ वो कितना है. इस पे ये डिपेंड करेगा कि कितनी देर में वो एक ट्रिप कंप्लीट करेगा अराउंड द सन. सो सैटेलाइट प्रोसेस द माइक्रोवेव्स विद बाई डायरेक्शनल एंटीनास, दैट इज पर्टिकुलरली लाइन ऑफ साइट. अब ये लाइन ऑफ साइट क्या होता है, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड इन द प्रीवियस लेक्चर. मीन्स सेंडर एंड रिसीवर दे शुड बी इन द सेम लाइन. सेंडर और रिसीवर दोनों सेम लाइन में होने चाहिए, इसको बोलते हैं लाइन ऑफ साइट. व्हेन द सेंडर एंड द रिसीवर आर इन द सेम लाइन, इफ द सेंडर एंड द रिसीवर विल नॉट बी इन द सेम लाइन दे विल नॉट बी एबल टू कम्युनिकेट. तो अब जो आपका सैटेलाइट है दैट बेसिकली यूजेस द माइक्रोवेव्स विद बाई डायरेक्शनल एंटीनास, तो दोनों डायरेक्शन में कम्युनिकेशन हो सकती है अप एंड डाउन. So a satellite basically acts as a big microwave repeater in the sky. तो आप सिग्नल भेजोगे फ्रॉम जिस ग्राउंड से, मतलब फ्रॉम द सर्फेस ऑफ द अर्थ यू विल ट्रांसमिट द सिग्नल टूवर्ड्स द सैटेलाइट. तो आप सैटेलाइट को भेजोगे, सैटेलाइट उसको रिसीव करेगा, उसको बूस्ट करेगा और वापस भेज देगा ऑन द अर्थ. अब ये सारा क्या टर्म्स होती हैं ये नेक्स्ट फिगर में आपको क्लियर हो जाएंगी. तो आप इस डायग्राम को देखिए ध्यान से. तो इसमें क्या हो रहा है, दिस इज योर सैटेलाइट. तो नाउ अर्थ सरफेस से वी आर ट्रांसमिट द सिग्नल टू द सैटेलाइट. अब जो जिस जो स्टेशन आप यूज करते हो टू ट्रांसमिट द सिग्नल इज कॉल्ड ग्राउंड स्टेशन और ट्रांसमिटिंग स्टेशन. जनरली इसको हम बोल देते हैं ग्राउंड स्टेशन. अगर वो सेंड कर रहा है तो वो ट्रांसमिटिंग स्टेशन होगा, अगर वो रिसीव कर रहा है तो वो रिसीविंग होगा. तो यू कैन ऑब्जर्व हियर वी हैव अ ग्राउंड स्टेशन दैट ट्रांसमिट्स द सिग्नल टुवर्ड्स द सैटेलाइट. सैटेलाइट उसको रिसीव करता है, देन इट सेंड्स बैक द सिग्नल अगेन टू द अर्थ सर्फेस. And the station that is used to receive the signal is called receiving station. Generally क्या बोल देते हैं, ground station. अगर ground station जो है वो transmit कर रहा है signal को, वो transmitting station होगा. लेकिन अगर आपका ground station है जो वो receive कर रहा है signal को, then it will be a receiving station. So you can observe two things there, the different uplink and downlink frequencies. In satellite communication, you basically uses two types of frequency. One is for uploading the data and the other is for downloading the data. So uplink frequency will be different from downlink frequency in case of satellite communication. So ab satellite communication ke main components kaun se ho gaye? So components ho gaye aapke, pehla component ho gaya aapka ground station jo signal ko transmit karta hai. दूसरा मेन कंपोनेंट हो गया एक अपलिंक फ्रीक्वेंसी. तीसरा कंपोनेंट हो गया सैटेलाइट. सैटेलाइट के अंदर क्या होंगे, ट्रांसपोंडर्स. अब ट्रांसपोंडर्स कुछ नहीं करते, वो एक तरह के रिपीटर्स होते हैं जो सिग्नल को रिसीव करते हैं फ्रॉम ट्रांसमिटिंग स्टेशन एंड सेंड्स बैक द सिग्नल अगेन टू द रिसीविंग स्टेशन. सो द सैटेलाइट कंटेन्स द ट्रांसपोंडर्स. Transponders are nothing but they are basically repeaters. ठीक है जी. फोर्थ होएगी आपकी डाउनलिंक फ्रीक्वेंसी, फिफ्थ होएगा आपका रिसीविंग स्टेशन. और एक चीज जो आपको और ध्यान में रखनी है वो क्या है, द ट्रांसमिटिंग स्टेशन
the receiving station, they should be in line of sight with the satellite. Line of sight में होने चाहिए दोनों. ये line of sight में होएगा तभी it will be able to transmit the signal to the satellite and satellite will be able to receive the signal from the transmitting station. और down जो आपका receiving station है वो भी होना चाहिए in line of sight with the satellite. अगर वो line of sight में नहीं होएगा, suppose करो आप base station के जो antenna है इसकी direction को change करके कुछ ऐसा कर दिया, इस तरफ कर दी, तो क्योंकि अब it is not in line of sight, your antenna, your receiving station will not be able to receive the signal. जैसे इन केस ऑफ डी टी एच, आपके घर में अगर डी टी एच लगा हुआ है तो आप इसको नो इजीली अंडरस्टैंड कर सकते हो. डी टी एच इज अगेन द एग्जाम्पल ऑफ द सैटेलाइट कम्युनिकेशन. उसमें क्या होता है कि आपका जो डी टी एच होता है, डी टी एच एंटीना होता है, उस एंटीना को आप एक खास एंगल पे प्लेस करते हो. वो प्लेस इसीलिए करते हो, बेसिकली आप क्या करते हो, यू बेसिकली ट्राइज टू ब्रिंग द DTH antenna in sight with the satellite. अगर वो line of sight में नहीं होगा, आप अपना DTH antenna घुमा दो, then you will not be able to receive the signal. क्योंकि उनका वो जो line of sight का जो फंडा है वो खत्म हो जाएगा. And if your antenna, whether it is transmitting station or receiving station, if it will not be in line of sight with the satellite, neither you will be able to transmit the signal nor will be able to receive the signal. So they must be in line of sight. So satellite communication mein ye cheeze ho gayi, aapka transmitting station, uplink frequency, satellite contains the transponders, downlink frequency, receiving station. Aur jo is satellite ka coverage area hota hai na, jis area ke andar andar aap signal receive kar sakte ho, usko bolte hain footprint. So footprint can be defined as the coverage area of the satellite. So it means agar aapko apna jo antenna hai, you need to place it in the footprint. Agar footprint mein nahi hoga, chahe wo aap usko line of sight mein rakho, kahin bhi rakho, you will not be able to receive the signal. So footprint is the area, the coverage area of the satellite. Us coverage area mein aapko antenna place karna padega and that should also be in line of sight with the satellite. Now talking about the frequency bands, satellite transmission uses three different frequency bands and these frequency bands are C band, Q band and Ka band. C, K, U, K, A. Aur inke alternative names kya hain? 6/4. Ab ye kyun hai, ab aapko bahut jaldi clear ho jayega. 14/12 एंड 30/20. अब ये इनके अल्टरनेटिव नेम्स आए हैं इनकी अपलिंक और डाउनलिंक फ्रीक्वेंसी से. सी बैंड यूज करता है 6 गीगाहर्ट्ज की अपलिंक और 4 गीगाहर्ट्ज बैंड को डाउनलिंक के लिए. क्यू बैंड यूज करता है 14 गीगाहर्ट्ज फॉर अप एंड 12 गीगाहर्ट्ज फॉर डाउनलोड. एंड का बैंड यूजेस द 30 गीगाहर्ट्ज एज अ अपलिंक फ्रीक्वेंसी एंड द फ्रीक्वेंसी बैंड ऑफ द 20 एज अ डाउनलिंक फ्रीक्वेंसी. तो टू बी वेरी स्पेसिफिक, अब इस 6 में भी वो कौन सी रेंज को यूज करता है? 5.925 to 6.425 फॉर अपलिंक फ्रीक्वेंसी एंड डाउनलिंक फ्रीक्वेंसी विल बी 3.700 to 4.200. द टोटल अवेलेबल फ्रीक्वेंसी इज 500 MHz. द डिफरेंस बिटवीन द starting of the frequency and the ending of the frequency. So the total available bandwidth is 500 MHz. So in Q band, the uplink frequency is 14 GHz to 14.50 GHz. Again, the frequency band available is 500 MHz and the downlink frequency is 11.70 to 12.20. The difference of two is 500 MHz. And Q band uses 27.50 GHz to 30 GHz and downlink frequency is 17.70 to 20.20.
and the total available bandwidth is 2500 megahertz. तो का बैंड के पास ज्यादा बैंडविड्थ अवेलेबल है. सो दीज आर द फ्रीक्वेंसी बैंड्स. जैसे हमने कल फ्रीक्वेंसी बैंड्स डिस्कस करे थे ना, माइक्रोवेव कौन सा फ्रीक्वेंसी बैंड यूज करता है, 3 kHz to 1 GHz. माइक्रोवेव कौन सा यूज करता है, 1 GHz to 300 GHz. तो इसी तरह से सैटेलाइट जो कम्युनिकेशन है वो 3 frequency bands यूज करती है. उन 3 frequency bands के नाम क्या है, सी बैंड, क्यू बैंड एंड का बैंड. और कौन कौन सी वो अपलिंक और डाउनलोड लिंक फ्रीक्वेंसी यूज करती है, दैट वी हैव ऑलरेडी डिस्कस. सो दीज आर द 3 frequency bands दैट आर यूज फॉर द सैटेलाइट कम्युनिकेशन. नाउ to support the multiple users at the same time, the satellite communication initially it was using the FDMA, frequency division multiple access, but nowadays it is using time division multiple access. In frequency division multiple access, the frequency will be divided among the multiple users. And in time division multiple access, the time will be divided among the different users. Now here the users are, ab ye dekhiye, this is the example of FDMA. To isme humne kya kar diya, ab frequency dekhiye same hai, suppose kijiye 0 to 500 megahertz. So this is the frequency band and this is the time, let's say this is T1. तो अब देखिए, अब तीनों टाइम पे आप 3 users को फ्रीक्वेंसी दे रहे हो, लेकिन फ्रीक्वेंसी को आपने डिवाइड कर दिया. नाउ 0 to let's say 500 by 3 क्या होगा जी, 1.6, हाँ कुछ इतना मान के चल लो, 160 मेगाहर्ट्ज आपने सी को दे दिए, 160 to 320 आपने बी को दे दिया, और 320 to 480 आपने दे दिया ए को. तो आपने फ्रीक्वेंसी बैंड को मल्टीपल यूजर्स में डिवाइड कर दिया. दिस इज कॉल्ड फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीपल एक्सेस. तो टाइम डिवीजन में क्या हुआ, अब आपने फ्रीक्वेंसी को डिवाइड नहीं किया. आप देख सकते हो द 500 मेगाहर्ट्ज इज अवेलेबल टू ऑल द यूजर्स, बट यू हैव डिवाइडेड द टाइम. T1 पे A यूज करेगा 500 मेगाहर्ट्ज को, T2 पे B यूज करेगा 500 मेगाहर्ट्ज को, और टाइम T3 पे C यूज करेगा. तो इस तरह से आप मल्टीपल यूजर्स को सपोर्ट कर सकते हो इन सैटेलाइट कम्युनिकेशन. सो इनिशियली सैटेलाइट ट्रांसमिशन वाज यूजिंग फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीपल एक्सेस. इन FDMA द फ्रीक्वेंसी इज डिवाइडेड इनटू द मल्टीपल यूजर्स, एंड इन टाइम डिवीजन मल्टीपल एक्सेस द फ्रीक्वेंसी, the entire frequency is allocated to the different users at different time. This is called TDM. Now, categories of the satellites. Now, satellites can be of 3 types. GEO, MEO and LEO. GEO stands for geostationary satellites. MEO stands for medium earth orbit. And LEO stands for low earth orbit. तो अब ये कितनी ऊंचाई पे होते हैं फ्रॉम द सर्फेस ऑफ द अर्थ, ये डायग्राम से आपको क्लियर हो जाएगा. द लियोज आर फ्रॉम 0 से 5000 से कम होते हैं. 5000 से लेके 15000 तक होते हैं आपके मीडियम अर्थ ऑर्बिट, और 35000 किलोमीटर से ऊपर, मतलब ये दिस इज द सरफेस ऑफ द अर्थ, यहां तक है लो अर्थ ऑर्बिट, यहां तक है मीडियम अर्थ ऑर्बिट, और यहां से ऊपर है जियो स्टेशनरी. तो बेसिकली 36800 किलोमीटर पे होता है एग्जैक्टली जियो स्टेशनरी. सो सैटेलाइट्स डिपेंडिंग अपॉन देयर डिस्टेंस फ्रॉम अर्थ, they can be categorized into 3 categories, low earth orbit, medium earth orbit and geostationary. So geostationary has the distance
greater than 35,000 kilometers from the surface of the Earth. The medium Earth orbit has that distance from 5,000 to 15,000. And in case of Leo, it's around 0 to 2,500, 2,700 kilometers. तो एक तो ये क्लियर हो गया आई गेस कि आपको तीन तरह के सैटेलाइट्स होते हैं और वो सैटेलाइट्स की हमने कैटेगरीज बनाई हैं डिपेंडिंग अपॉन द डिस्टेंस फ्रॉम द अर्थ. नाउ लेट्स डिस्कस दीज टाइप्स वन बाय वन इन डिटेल. सो फर्स्ट इज जियो सैटेलाइट्स. जियो स्टैंड्स फॉर जियो स्टेशनरी. तो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स रिवॉल्व्स अराउंड द अर्थ एट द सेम स्पीड it revolves around the its own axis. ठीक है जी. अब क्या हुआ, this is sun and your earth is revolving around the sun and the earth is also revolving around its own axis. अब जब आपकी जो अर्थ है वो दो तरह की उसका ऑर्बिट चलता है, दो तरह से वो रिवॉल्व करती है. एक तो वो सन के अराउंड रिवॉल्व करती है और दूसरा करती है एट इट्स ओन एक्सिस. वो अपने एक्सिस पे रोटेट करती है, इसीलिए डे नाइट होते हैं. वो सन के अराउंड रिवॉल्व करती है, इसीलिए सर्दी गर्मी होती है. आई गेस आपको ये सारी चीजें क्लियर है. तो अब जो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स हैं, अब ये ऐसा लगता है कि ये घूम नहीं रहे, ये एक ही जगह पे खड़े हुए हैं. तो अब ये कब महसूस होगा कि एक ही जगह पे खड़े हुए हैं, जब ये उतनी ही स्पीड के साथ रोटेट करेंगे अराउंड द अर्थ एट विच स्पीड द अर्थ इज रिवॉल्विंग अराउंड इट्स ओन एक्सिस. क्योंकि अब इसको ऐसे समझो, अब धरती घूम रही है, धरती की घूमने की स्पीड है जो वो सभी के लिए सेम है. अगर धरती घूम रही है तो हम भी घूम रहे हैं, इट इज फॉर श्योर. नाउ इफ द अर्थ इज रिवॉल्विंग अराउंड इट्स ओन एक्सिस, अगर धरती अपने एक्सिस पे घूम रही है, तो आप यहाँ पे हो, सपोज करो ऑन अब दो स्टूडेंट्स हैं, मान लीजिए एक है जोयल, जोयल जोयल ने आज क्लास लगाई है तो उसका वेलकम है भाई जोयल. जोयल खड़ा हुआ है एक, और एक है जी यहाँ पे गुणनिर्देश. अब ये धरती घूम रही है तो इट मींस ये दोनों भी घूम रहे हैं, लेकिन क्योंकि ये दोनों सेम स्पीड पे घूम रहे हैं तो एक दूसरे को ये लगेगा कि ये दोनों स्टेशनरी हैं, क्योंकि इन दोनों की जो रिवॉल्विंग स्पीड है दैट इज सेम. ये सेम स्पीड पे घूम रहे हैं तो इनको दोनों को ये लगेगा कि दोनों खड़े हुए हैं, दोनों स्टेशनरी हैं. हालांकि दोनों स्टेशनरी नहीं है, क्योंकि धरती घूम रही है तो ये भी घूम रहे हैं, हम सभी घूम रहे हैं. लेकिन जब आप खड़े हो जाते हो तो ऐसा लगता है कि सभी स्टेशनरी हैं, खड़े हुए हैं, घूम नहीं रहे, क्योंकि सभी की स्पीड क्या होती है, सेम. अब क्या करे, जोयल ने क्या किया, इसने चलना स्टार्ट कर दिया. अब इसकी स्पीड गुरुनिर्देश से डिफरेंट हो गई, तो अब गुरुनिर्देश को लगेगा कि ये घूम रहा है, ये चल रहा है. हालांकि चल दोनों रहे हैं, लेकिन गुरुनिर्देश की जो स्पीड है नाउ इट इज डिफरेंट फ्रॉम द जोयल. तो इसीलिए अब गुरुनिर्देश को लग रहा है कि मैं तो खड़ा हूं भाई, जोयल चल रहा है, लेकिन चल दोनों रहे हैं, घूम दोनों रहे हैं, लेकिन दोनों की घूमने की स्पीड में फर्क आ गया. तो जो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स होते हैं दे रिवॉल्व अराउंड द अर्थ एट द सेम स्पीड एट विच द सन इज द अर्थ इज रिवॉल्विंग अराउंड इट्स ओन एक्सिस. तो धरती अपने एक्सिस पे ऐसे घूम रही है, जिस स्पीड से ये घूम रही है उसी स्पीड से सैटेलाइट घूम रहा है. तो जब ये दोनों सेम स्पीड से घूम रहे हैं तो आपको लगेगा कि सैटेलाइट एक ही जगह पे टिका हुआ है, एक ही जगह पे खड़ा है. ऐसे सैटेलाइट्स को बोलते हैं जियो स्टेशनरी सैटेलाइट. नाम से क्लियर है, जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स. नाउ अ सिंगल जियो स्टेशनरी सैटेलाइट कैन नॉट कवर द एंटायर अर्थ. सो यू नीड, क्योंकि अर्थ की है जो अर्थ इज राउंड, उसकी कर्व्स के कारण एक जियो सैटेलाइट पूरी अर्थ को कवर नहीं कर सकता. नाउ दिस इज द फुटप्रिंट ऑफ द सैटेलाइट नंबर वन, दिस इज द फुटप्रिंट ऑफ सैटेलाइट नंबर टू, एंड दिस इज द फुटप्रिंट ऑफ सैटेलाइट नंबर थ्री. सो यू रिक्वायर मिनिमम थ्री सैटेलाइट्स, थ्री जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स
to cover the entire earth at the angle, and they will be placed at the angle of 120. क्योंकि अर्थ इज राउंड, तो 360 कवर करने के लिए आपको तीन सैटेलाइट्स चाहिए और वो तीनों होंगे एट द एंगल ऑफ 120 डिग्रीज। अब दो तीन चीजें हैं, क्योंकि इनका अर्थ से डिस्टेंस ज्यादा है तो जो इनका कवरेज एरिया है वो ज्यादा होगा, ठीक है जी। आप देखिए, आप एक टॉर्च जगाओ, उसको बिल्कुल वॉल के नजदीक कर दो, उसका कवरेज एरिया कम होगा। जैसे जैसे आप टॉर्च को पीछे खींचते जाओगे उसका कवरेज एरिया इंक्रीज होता जाएगा। तो कवरेज एरिया डिपेंड्स अपॉन द डिस्टेंस, जितना डिस्टेंस ज्यादा होगा उतना कवरेज एरिया ज्यादा होगा, जितना डिस्टेंस कम होगा उतना कवरेज एरिया कम होगा। लेकिन जितना डिस्टेंस ज्यादा होगा उतनी पावर भी कम होगी, उतना डेटा रेट भी कम होगा। सो यू नीड टू रिमेंबर दीज पॉइंट्स। द नेक्स्ट इज medium earth orbit. So they revolve around the earth at the distance of around 2000 kilometers, 20,000 so jaise humne dekha hi tha 5 to 15 tha total, 5000 to 15000, to normally wo 18000 pe hote hain. And these MEO satellites take approximately 6 to 8 hours to complete the circle of the Earth. जैसे geostationary they were taking the 24 hours, क्योंकि वो उसी speed पे rotate करते हैं, revolve करते हैं जिस speed पे Earth कर रही है। तो Earth अपने आप में अपना एक चक्कर कितनी देर में पूरा करती है, 24 hours में। तो geo satellites they take 24 hours to complete a circle around the Earth. तो अब जो मियो सैटेलाइट्स हैं, इनका डिस्टेंस कम है फ्रॉम द सरफेस ऑफ द अर्थ, इसीलिए दे टेक 6 to 8 hours टू कंप्लीट द सर्कल। एंड बिकॉज देयर डिस्टेंस फ्रॉम द सरफेस ऑफ अर्थ इज लेस एज कंपेयर टू द जियो स्टेशनरी, उनका कवरेज एरिया भी कम होगा बट उनकी पावर ज्यादा होगी एज कंपेयर टू द जियो। नाउ द मीडियम अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट्स दे आर hugely used for the GPS, global positioning system. GPS में total 24 satellites हैं आपके, जो different 6 orbits में revolve कर रहे हैं around the earth to cover the complete earth. GPS 24 satellites use कर रहा है 6 different orbits में to cover the entire earth. And the GPS is basically used for the location tracking and navigation purposes. GPS आपकी लोकेशन ट्रैकिंग और नेविगेशन में हेल्प करता है। और ये कौन से सैटेलाइट्स यूज करता है? मीडियम अर्थ ऑर्बिट। नेक्स्ट आ जाते हैं आपके पास लो अर्थ ऑर्बिट। लो अर्थ ऑर्बिट में आप देख सकते हो कि अब डिस्टेंस कितना रह गया, 500 किलोमीटर टू 2000 किलोमीटर। और इनका ऑर्बिट क्या होता है? पोलर वर्टिकल, ठीक है जी। तो वर्टिकल बेसिकली ये ऐसा कुछ यूज करते हैं, ठीक है, अराउंड द अर्थ। और इनका जो फुटप्रिंट का डायमीटर होता है आप देख सकते हो कि 8000 किलोमीटर, अब ये कम हो गया। एंड बिकॉज दीज सैटेलाइट्स आर वेरी क्लोज टू द अर्थ, दे डू नॉट रिक्वायर मच पावर टू ट्रांसमिट द सिग्नल, एंड द राउंड ट्रिप प्रोपेगेशन डिले इज 20 मिलीसेकंड्स ओनली। तो मींस लियो सैटेलाइट से अर्थ पे डेटा, आप अर्थ पे डेटा सेंड और रिसीव करना चाहते हो तो टोटल टाइम कितना लगेगा सेंड और रिसीव करने में? 20 मिलीसेकंड्स ओनली। सिर्फ 20 मिलीसेकंड्स में आप डेटा भेज के रिसीव कर लोगे, इतनी स्पीड है लियो सैटेलाइट्स, इतने फास्ट हैं। नाउ लियो सैटेलाइट्स आर फर्दर डिवाइडेड इनटू 3 कैटेगरीज। These are little LEOs. They operate under 1 gigahertz of frequency and have the low data rates. And big LEOs, they use the frequency from 1 to 3 gigahertz. Example of LEOs are Global Star and Iridium. अब ये Global Star और Iridium क्या होते हैं? और एक Teledesic होता है broadband LEOs में, आप देख सकते हो। तो ये तीनों की मैं तीन अलग अलग वीडियोस बनाऊंगा, एड ऑन वीडियोस, मोस्ट प्रोबेबली आज शाम को मिल जाएंगी आपको। तो 2 से 4 मिनट तक की वीडियो होएगी
और मैं बहुत ब्रीफली बताऊंगा ग्लोबल स्टार, इरिडियम और टेलीडेसिक के बारे में, और वो एड ऑन वीडियो, प्लीज रेफर द वीडियोस, क्योंकि ये जो ब्रॉडबैंड लियोज है ना, दे प्रोवाइड्स द सेम स्पीड एट विच फाइबर ऑप्टिक्स डिलीवर द डेटा. ये ब्रॉडबैंड लियोज जो हैं, ये टोटली वायरलेस कम्युनिकेशन है और इनकी स्पीड फाइबर ऑप्टिक्स के जितनी है. And the example of this broadband LEOs is Telidesic. तो ये तीनों जो हैं, Global Star, Iridium और Telidesic. इन तीनों पे मैं तीन add-on videos बनाऊंगा आपके लिए, दो से चार मिनट की, जिसमें इन तीनों की introduction दूंगा आपको. और ये जो आपके मैंने notes upload करे हैं, उसमें मैंने add कर रखा हुआ है, आप उसको एक बार please refer कर लेना. So that's all about today's session. Thank you very much for joining.